प्रायवाची समानार्थी शब्द। प्रायवाची शब्द वे शब्द होते हैं जिनके अर्थ लगभग समान होते हैं, इसीलिए इनको समानार्थी शब्द भी कहा जाता है। जैसे युद्ध शब्द के प्रायवाची शब्द हैं संग्राम, रण, लड़ाई, संघर्ष, समर आदि। प्रायवाची शब्दों का प्रयोग सावधानी से करना चाहिए। समान अर्थ प्रकट करने वाले शब्द को प्रायवाची अथवा समानार्थी शब्द कहा जाता है। नीचे कुछ प्रायवाची शब्द दिए जा रहे हैं, इन्हें याद कीजिए। अंग, गात, काया, शरीर, देह, तन। अहंकार, घमंड, दर्प, मद, अभिमान, दंभ। आलोक, उजाला, रोशनी, ज्योति, प्रकाश। अतिथि, मेहमान, अभ्यागत, पाहुना, आगंतुक। अनाज, अन्न, धान्य, शस्य। अग्नि, अनल, आग, पावक, ज्वाला, हुताशन। अधर, ओष्ठ, होंठ, लब। अमृत, सुधा, सोम, पीयूष, अमी, अमीय। अध्यापक, शिक्षक, गुरु, आचार्य, उपाध्याय, उस्ताद। अध्यापन, उपदेशन, शिक्षण, पाठन। अध्याय, प्रकरण, खंड, कांड, पाठ, सोपान। आम, रसाल, आम्र, पिकबंधु, अमृतफल। इंद्र, देवराज, महेंद्र, देवेंद्र, देवेश, सुरपति, सुरेंद्र, सुरेश। कंगन, चूड़ा, वलय, कड़ा, कंकण। काजल, काजर, अंजन, कज्जल, सुरमा। विद्यार्थी, छात्र, शिक्षार्थी, जिज्ञासु। कमल, जलज, सरसज, राजीव, पंकज, नीरज, अरविंद। असुर, रजनीचर, निशाचर, निशिचर, दैत्य, राक्षस, दानव। आंख, लोचन, चक्षु, नयन, नेत्र, दृग। आकाश, अंबर, नभ, अनंत, शून्य, व्योम, आसमान, गगन। कुआं, कूप, जलकुआं। कंधा, खवा, स्कंध, अंश, भुजमूल। कपाल, मुंड, माथा, खोपड़ी, ललाट। किरण, कर, अंशु, मारीची, रश्मि, मयूख। किनारा, कूल, कगार, तट, तीर। कली, मुकुल, कलिका, गुंचा, पंखुड़ी। कान, श्रोत्र, कर्ण, श्रुतधर। कमर, लंक, कटी, कटिभाग। पुस्तकालय, कुतुबखाना, ग्रंथालय, ग्रंथागार, लाइब्रेरी। कृष्ण, केशव, वासुदेव, गोपाल, कान्हा, राधा वल्लभ, माधव, घनश्याम। गणेश, विनायक, गजवदन, मोदक प्रिय, लंबोदर, गजानन। तालाब, जलाशय, सरोवर, ताल, सर, तड़ाग, सरसी। दिन, वास, वासर, दिवस। देवता, अमर, देव, विबुध। सुर, नदी, सरिता, तरंगिणी, सरी, सलिला। आपगा, निर्झरिणी। पक्षी, पतंग, अंडज, पखेरु, विहग, चिड़िया, खग, नभचर। गृह, आवास, भवन, सदन, घर, निलय, निकेतन, आलय। गंगा, देवनदी, भागीरथी, सुरसरी, मंदाकिनी, जाह्नवी,
त्रिपथगा, चंद्रमा, हिमांशु, सुधांशु, राकेश, चंद्र, चांद, शशि, विधु, मयंक, यमुना, श्यामा, रविनंदिनी, सूर्यतनया, जमुना, कालिंदी, रविसुता, पर्वत, शैल, अचल, गिरि, मुधर, नग, पहाड़, पवन, वायु, बयार, अनिल, मारुत, समीर, हवा, वात, पृथ्वी, वसुधा, वसुंधरा, अवनी, धरित्री, धरा, धरती, भू, भूमि, जगति, वर्षा, मेघ, वृष्टि, पावस, बारिश, कवि, काव्यकार, रचनाकार, काव्य प्रणेता, नायक, नेता, मुखिया, अग्रणी, अगुवा, भ्रमर, मधुप, अली, भंवरा, भौरा, मधुकर, भृंग, मीन, मछली, मत्स्य, झष, मोर, शिखी, मयूर, केकी, पक्षीराज, पुत्री, सुता, तनया, आत्मजा, बेटी, राजा, भूप, नृप, प्रजापति, सम्राट, महिपति, नरेश, पशु, डंगर, ढोर, जानवर, चौपाया, मवेशी, मनुष्य, नर, आदमी, मनुज, मानव, इंसान, पुष्प, फूल, प्रसून, सुमन, कुसुम, बालक, शिशु, लड़का, बच्चा, बिजली, चंचला, दामिनी, सौदामिनी, चपला, विद्युत, तड़ित, ब्रह्मा, कर्ता, स्वयंभू, प्रजापति, विधाता, लोकेश, रात, निशा, रजनी, रात्रि, यामिनी, राका, मित्र, दोस्त, सहचर, मीत, सखा, साथी, माता, अंबिका, धात्री, अम्बा, जननी, माँ, मेघ, वारिद, अम्बुद, पयोधर, बादल, जलद, नीरद, घन, स्त्री, भामिनी, वामा, महिला, ललना, औरत, सूर्य, भास्कर, भानु, दिनेश, रवि, आदित्य, अर्क, सेना, दल, कटक, वाहिनी, फौज, चमू, हाथ, कर, हस्त, पाणी, जीभ, जीवा, रसना, जबान, सिंह, केसरी, वनराज, मृगराज, मृगपति, शेर, हरि, मृगेंद्र, स्वर्ण, सोना, कनक, कंचन, हेम, कुंदन, सुवर्ण, हाथी, गज, नाग, कुंभी, हस्ती, द्वीप, आनंद, हर्ष, उल्लास, आमोद, प्रमोद, प्रसन्नता, मैत्री, सौहार्द, मित्रता, दोस्ती, यारी, स्वर्ग, देवलोक, सुरलोक, इंद्रलोक, यौवन, तारुण्य, युवावस्था, जवानी। हमने सीखा समान अर्थ प्रकट करने वाले शब्द को प्रायवाची अथवा समानार्थी शब्द कहा जाता है। अर्थ में अंतर के कारण सभी प्रायवाची एक दूसरे के स्थान पर प्रयोग नहीं किए जा सकते। प्रायवाची शब्दों का प्रयोग सावधानी से करना चाहिए।